डिजिटल अलार्म। दोस्तों, इस अलार्म क्लॉक को आप अपना नॉर्मल अलार्म क्लॉक समझने की भूल मत करिएगा। अगर आप इसके फीचर सुनेंगे ना तो आप दंग रह जाएंगे। आपको यकीन ही नहीं होगा कि इतना अच्छा अलार्म क्लॉक इतने सस्ते में भला कैसे मिल सकता है। चलिए दोस्तों, मैं आपको इसके फीचर्स दिखा देता हूँ। इसमें एक प्रोजेक्टर दिया गया है जो दीवार पे टाइम को डिस्प्ले करता है, जिससे ये घर एकदम कूल सा लगने लगता है। इसमें आपको टाइम वाइम देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये खुद ही आधे या फिर 1 घंटे में आपको बोल के टाइम बताता है कि मालिक 2 बज गए हैं, मालिक 3 बज गए हैं, मालिक 3:30 बज गए, क्या कर रहे हो। यहाँ तक कि अलार्म के समय में भी आपको ये बोलकर उठाएगा कि मालिक उठ जाइए और कितना सोइएगा। चलिए, बढ़िया है कि नहीं, कमेंट करके बताना। दोस्तों, मुझे इस अलार्म क्लॉक में एक कमाल की बात ये भी लगी कि ये टेम्परेचर मॉनिटर के साथ भी आता है, जिससे आप अपने घर के टेम्परेचर को भी आसानी से जान सकते हैं।